नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य में। आज हम लोग पढ़ेंगे कविता असाध्य वीणा, जिसके लेखक अज्ञे हैं और यह कविता नेट के सिलेबस में लगी हुई है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और ज्वाइन भी। आइए वाचन करते हैं। थोड़ी सी लंबी कविता है, लेकिन धैर्यपूर्वक आप देखते हैं तो इसका वाचन कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं। और जो नेट का आजकल का पैटर्न है वह मुख्यतः 4 प्रकार से क्वेश्चन पूछता है। पहला प्रकार जो पूछता है वह प्रकार है कि कविताओं के पंक्तियों को देकर उसको क्रमानुसार लगाने के लिए दे देता है। दूसरा प्रकार पूछता है कि कविता की पंक्ति देकर पूछ देगा कि यह किस कविता का है। तीसरा, कविता की पंक्ति देकर पूछ देगा कि यह कविता किस लेखक का है। चौथा, कोई पंक्ति देकर उसमें आए कठिन शब्दों के अर्थ पूछ देगा कि लिखित पंक्ति में इस शब्द का क्या अर्थ है। तो आइए वाचन करते हैं। सभी डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, लगभग 80-90%। तो आपको यह पढ़ना चाहिए। ज़्यादातर तो यहीं से पूछा जाता है। जो कठिन शब्द जहाँ पे आते हैं, खासकर आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल से, और वहाँ से पूछता है। हालांकि केवल कविता से यह नहीं है, जो शब्दों का अर्थ पूछता है वह नाटक और निबंधों से भी पूछता है। आ गए प्रियंबद केश कंबली, गुफा गे राजा ने आसन दिया, कहा कृत कृत्य हुआ मैं तात पधारे, आप भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का, गढ़ दौड़े लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए, सभा की उत्सुक आंखें एक बार बीड़ा को लख टिक गई प्रियंबद के चेहरे पर। यह बीड़ा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से घने वनों में जहाँ व्रत करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूछ सकता है कि कहाँ से आई थी, तो उत्तराखंड के गिरी प्रांतों से। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्र पूत, जिस अति प्राचीन किरीट तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे, अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करी सुंडों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन युद्धों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे। तो कौन सा जानवर? भालू। केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे, और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक, उसकी गंध प्रवण शीतलता से फट्टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीट तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा, हठ साधना यही थे उस साधक की, बीड़ा पूरी हुई साथ साधना साथ ही जीवन लीला। राजे रुके सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्पचूर, कोई ज्ञानी गुड़ी आज तक इसे न साध सका है। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई, पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था, बीड़ा बोलेगी अवश्य पर तभी, इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंबद लो यह सम्मुख रही तुम्हारे, वज्र कीर्ति की वीणा यह रानी भरी सभा, यह सब उदग्र पर्युत्सुक जन मात्र प्रतीक्षमाण। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया बीड़ा, उस पर रख पलक मूद कर प्राण खींच करके प्रणाम, अस्पर्श छुअन से छुए तार, धीर बोला राजन पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति प्राचीन किरीट तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंबद, सभा भी मौन हो रही, वाद्य उठा साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियंबद क्या सोता है, केस कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया तार पर, वीणा सचमुच क्या है असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंबद साध रहा था, बीड़ा नहीं अपने को शोध रहा था, सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था। उसी किरीट तरु को कौन प्रियंबद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे, कौन बजावे यह बीड़ा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित रही
किरीट तरु, जिसकी जड़ वासुकु के फल पर आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे, अपने रहस्य संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंबद। ओ विशाल तरु, सत सहस्त्र पल्लवन पदझरों ने जिसका नित रूप सवारा, कितनी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी, दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए, सात सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा, काकली डाली डाली को कपा गई, ओ दीर्घकाय ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय, त्राता महच्छाय ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक, कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रच गई बीड़ा को, किस स्पर्धा से हाथ करे आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रचे गए। नहीं नहीं बीड़ा यह मेरी गोद रही है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठा हूँ, मोद भरा बालक हूँ। तो तरुताज संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं, तेरे अनुभव का एक एक अंतः स्वर, तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन में गातूं, तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पूरे रीते विश्रांति पाए गातूं। यह बीड़ा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत, आत्मभरित रसविद तू गा, मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा, स्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है बदली कौंद पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटापट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौके खगसावक की शिलाओं को दुलारते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कुहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, गडेरिए की अनमनी बांसुरी, कड़फोड़े काठे का फूल सूंघने की आतुर फुरकन, ओस बूद की ढर का नितनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई, भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों की क्रेंकार कांद लंबी टिटवी की, पंखयुक्त सायक सी हंस बला का, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मंद, पतंग की जहाँ तहाँ टकराहट, जल प्रपात का प्लूत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झनकार, पुकारों की यति में संस्कृति की साय साय। हाँ मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंघार रहा हो यूथ, घर घराहट चढ़ती बहियां की, रेतीले कगार का गिरना, छप छपाड़ झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत जमे पाले ले तनी कटारी सी सूखे घासों की टूटन, ऐठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र अनुगूंज सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलाटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारे, गर्जन घुरघुर चीख भूख हुक्का चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर दुर्धावित, जल पंछी की चाँप थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की अचंचल धीर था भैंसों के भारी खुर की। मुझे स्मरण है उझक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूद को, उस क्षण की सहसा चौकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियाँ असंख्य झूमती करती है गुंजार, उस लंबे बिल में क्षण का तंद्रालस ठहराव, और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी, निसंख्य सवस्ता युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान मुझे स्मरण है, और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे शोक वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ,
मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूँ, सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लिए मान, मैं नहीं नहीं मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु ओ वन, ओ स्वर समार नाद में संस्कृति, ओ रस प्लावन मुझे क्षमा कर, भूल अकिंचनता को मेरी मुझे ओट दे ढक ले छाले, ओ शरण मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले, आ मुझे भुला तू उतर बीन के तारों में, अपने से गा अपने को गा, अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बाद, अपने छाया तब वृष्टि पवन पल्लव कुसुम की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे, तू गा तू गा, तू सन्निधि पा तू खो, तू आ तू हो, तू गा तू गा। राजा जागे समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी अंगुलियां अलस अंगड़ाई लेकर, मानो जाग उठी थी बीड़ा, किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरो पद रखता जालिक मायावी, सधे करो से धीरे धीरे डाल रहा था जाल, हेम तारों का सहसा बीड़ा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई, रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया, अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन, अशेष प्रभा में डूब गए सब एक साथ सब अलग अलग एकाकी, पार तिरे राजा ने अलग सुना, जय देवी यशा का वरमाल लिए गाती थी मंगल गीत, दुदुम्भी दूर कहीं बजती थी, राजा मुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फल शिरीष का, ईर्ष्या महदकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े से झड़ गए, निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा, रानी ने अलग सुना, चढ़ती बदली में कौंद कह गई, तुम्हारे ये मणिमाणिक कंठहार पटवस्त्र मेखला किंकिड़ी सब अंधकार के कण है, ये आलोक एक है, प्यार अनन्य उसी की विद्युलता घेरती रहती है, रस भार मेघ को थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है, आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को साधेगी, सबने भी अलग अलग संगीत सुना इसको, वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसकी आतंक मुक्ति का आश्वासन इसको, वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सोधु खुशबू, किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी के ठेलम ठेल ग्राहकों की अस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर में ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सदे हथौड़े की समचोटे, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौकों पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौधे की रूधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल की छुल छुल, इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढाल, इसे सजा गोधुली की लघु टुन टुन, उसे प्रलय का डमरुनाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल, सब डूबे तिरे छिपे जागे, ओ रहे वंशवद स्तब्ध, इयत्ता सबकी अलग अलग जागी, संगीत हुई पा गई विलय, बीड़ा फिर मूक हो गई, साधु साधु उसने राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल, जनता बेवल का उठी धन्य, हे स्वरजित धन्य धन्य। संगीतकार बीड़ा को धीरे से नीचे रख, ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर, मुग्धा माँ हट जाए, दीठ से दुलारते उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में, बीड़ा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था, सुना आपने जो वह मेरा नहीं न बीड़ा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी महाशून्य, तटस्थता थी महाशून्य, तथता थी महाशून्य, वह महामौन अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियम्बद केश कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया,
उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यो मेरी वाणी भी मौन हुई, यानी कविता भी समाप्त हुई। लेखक की वाणी भी मौन हुई, हमारी वाणी भी मौन हुई। आपको यह कविता कैसा लगा? थोड़ी सी लंबी कविता है, धैर्यपूर्वक आपने सुना, इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ ज्वाइन भी करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके जो भी सवाल है कमेंट करके पूछ सकते हैं, जो भी सुझाव है कमेंट करके कर सकते हैं, टेलीग्राम से जुड़कर भी कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। आपने मुझे इतना समय दिया, आपने अपने को समय दिया, आपको इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।